आज मैं बहुत ही ज़बरदस्त जिनको ड्राई कफ़ होता है, मैं उसकी रेसिपी लेकर हाज़िर हो गई हूँ। तो इंशाल्लाह ये आप मेरी रेसिपी करेंगे तो दोबारा आपको इसी होम रेमेडी से दोबारा आपको ड्राई कफ़ जो है वो इंशाल्लाह आप एक ही दिन करने से आपको देखना कि कितना फ़ायदा मिलता है, फ़र्क पड़ जाता है। तो इंशाल्लाह आप 2-3 दिन लगातार करें तो आपकी पूरी सर्दियों में आपको ड्राई कफ़ नहीं होगा। ये जो होम रेमेडी है ड्राई कफ़ के लिए है। तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह ताला जितने भी लोग हैं सबको बीमारों को शफ़ाए कामला अता फ़रमाए और सबको अपने हिफ्ज़ ईमान में रखे, किसी को भी अल्लाह पाक कोई तकलीफ़ ना दे, आमीन सुम्मा आमीन। तो ये मैंने आलमंड जो थे ये तकरीबन आपको नज़र आ रहे हैं, ये मैंने 10 से 11 ले लिए हैं। नीचे से फ्लेम जो है उसको मैंने ऑन कर लिया है, बिल्कुल मैंने मीडियम पे इसको मीडियम लो पे रखा हुआ है। और इस बादाम जो है ये आलमंड जो मैंने लिए हैं इनको मैं तकरीबन अल्ट पलट करके इनको मैं तकरीबन 8 से 10 मिनट के लिए इनको हम रोस्ट करेंगे। तब तक रोस्ट करते रहेंगे जब तक इसका कलर जो है वो चेंज ना हो जाए। और इनको अपने खाना किस तरीके से है आप मेरे साथ रहिए, प्लीज़ वीडियो को एंड तक ज़रूर वॉच करना, आपके फ़ायदे की है। तो मैं आपको साथ ही बताऊंगी कि इसको हमने खाना कैसे है और ये खा के आपने बाद में बिल्कुल भी पानी नहीं पीना और किस टाइम पे खाना है इंशाल्लाह वो भी बता देती हूँ। और ये ड्राई कफ वालों के लिए है, ये बिल्कुल भी जिनको बगलम आती है उनके लिए नहीं है ये। और अगर कोई किसी को आप देखें कफ हो रहा है या इस तरह तो आप उनको ज़रूर ये होम रेमेडी जो है वो शेयर आपने ज़रूर करनी है। तो तकरीबन 4 से 5 मिनट हो चुके हैं, अभी इनका कलर चेंज नहीं हुआ, अब इंशाल्लाह 4 से 5 मिनट और लगते हैं तो फिर हो जाता है। चलिए जी देखिए आलमंड जो है वो रोस्ट हो चुके हैं, कलर इनका चेंज हो चुका है। और इसके खाने का तरीका ये है कि आप उन्हें रात को नाइट टाइम जब सोने लगना है उसके पहले आपने पानी पी लेना है। फिर आपने ये आलमंड गरम गरम खाने हैं, बहुत गरम भी नहीं खाने के मुंह जल जाए, बस हल्के गरम खाने हैं, नीम गरम जिसको बोलते हैं। और उसके बाद फिर आपने पानी नहीं पीना, आपने ऐसे ही सो जाना है। इंशाल्लाह आपको रात के टाइम कफ भी नहीं होगा, खांसी नहीं होगी और सुबह तक आप देखें तो आप काफ़ी पहले से बेहतर हो जाएंगे। तो इंशाल्लाह ये मेरी होम रेमेडी ज़रूर इस्तेमाल करना, तो फिर मुझे बताना कि आपको कैसी लगी है। तो चलती हूँ, दुआ में याद रखना, मैं फिर लौट के आऊँगी बहुत सिंपल और सादा रेसिपी के साथ। ओके, अल्लाह हाफिज़, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।